तो जहाँ से हमने बोट राइड लिया था वहाँ से मैंने एक टैक्सी ले लिया है। The short one is 12 minutes. 12 minutes, okay. 400 dirhams. Mm-hmm. 400 dirhams, okay, right. The normal one is 20 minutes. It's behind the Burj Al Arab and we are coming back. Mm-hmm. It's now discounted price, 700 dirhams, till end of the year. Mm-hmm. And the extended one is half an hour. You have to pay 999. 999, okay. It's till the World Island, mm-hmm. and we will turn back okay. over the Kai. So the slot beach. Is free for 12 o'clock? Sorry? The slot is free for 12 o'clock? Yes, yes. Okay. Yes. And what do you cover in 400 dirhams? 400 dirhams? Yeah, what is the path for, of the Zaris? 12 minutes, it's just after takeoff, we will fly mm-hmm. over the palm, mm-hmm. over the base of the palm, and come back. It's very, very short. It's okay. 12 minutes, but the price is. Brilliant. It's very cheap. 400 dirhams. Yeah, 400 is very cheap. And for this price, you will get the free video and photos. Okay, in 400 dirhams also? Yes. So, 400 dirhams one. Are you sure? Yes. But you will not see really the Burj Al Arab. Mm-hmm. But it's the cheap version, it's okay. It's you okay to experience just. I have to experience. Yes, because yes. I'll be doing skydiving also. Yeah, okay. So it's. You have to fill your data. Mm. Can I pay in cash? Or cash, credit okay, card, okay, anything. No problem. Yeah, you fill your data, mm-hmm. Initials, and that's all. So, guys, अभी हम लोग करेंगे gyroscope पे ride. Gyrocopter इसे बोलते हैं और ये gyroscope पे चलता है. तो एक form इन्होंने भरवा रहे हैं. तो वो भर के फिर चलते हैं. और इसका कई offer था 400, 700 and 1000 dirhams का. तो मैंने 400 वाला लिया है. सबसे cheap वही है. Experience करना है बस एक छोटा सा और क्या. तो भरते हैं इसको फटाफट. तो गाइस टाइम हो गया है जायरोकॉप्टर के अंदर जाने का और बज गए हैं 12 और 5 मिनट बाकी है. चलते हैं फटाफट. चलो कम ऑन. तो यहाँ पर लॉकर दिए हुए हैं और लॉकर में अपना सामान रख के यहाँ नंबर सेट करना है. गोप्रो इज नॉट अलाउड. यू विल गिव मी पिक्चर्स एंड वीडियोस. यू विल गिव मी पिक्चर्स एंड वीडियोस. वीडियोस टू. तो गोप्रो भी यार नहीं ले जा सकते ऊपर. तो जो है हमारे साथ पायलट वो देंगे हमको वीडियोस और फोटोज हमारी. तो भाई गोप्रो नहीं ले जा सकते अपना जायरोकॉप्टर के अंदर. तो चलते हैं. अगर जिंदा रहे तो वापस आएंगे नहीं तो ये कैमरा यहीं पर रहेगा. Hi Divyansh. Hi. Welcome to Skydive Dubai Gyrocopter Thank you so section. Much. How are you? Yeah, I'm very good. Excited? Yeah, pretty. Don't worry, I'm also excited. Why? Because every flight I'm excited. Okay. We will fly together. Yes. I will show you Dubai from the sky. Okay? Let's go. Okay.
Welcome back. How you feel now? I'm alive. And I regret why I didn't take the 1001. Yeah, that was better. But still, I liked it so much. Yes, very excited and very satisfied. Thank you so much. Thank you very much for flying with us. Bye-bye. Bye-bye. I'm alive and what a ride that was. तो राइड ख़त्म हो गई है और बहुत ही मज़ा आया. सिर्फ ये रिग्रेट हुआ कि क्यों मैंने 400 दिरहम वाला लिया, 700 या 1000 दिरहम वाला लेना चाहिए था. बहुत मज़ा आया, बहुत अच्छे व्यू थे ऊपर से. मस्ट डू है ये भी यार. तो गाइस, जो अभी फोटोज और वीडियोस बनी थी जायरोकॉप्टर के अंदर, वो भी प्रोसेस होके मेरे मेल पे मिल जाएगी. और राइड काफ़ी अच्छी थी, मतलब मज़ा आ गया. वैसे मैंने चूज़ किया था 400 दिरहम वाली, लेकिन मुझे लगता है कि वो रिसेंटली बंद हो जाएगी और 1000 दिरहम वाली ही रहेगी अवेलेबल. और वो बहुत अच्छा, मतलब स्काई डाइविंग जो लोग ना कर पाएँ, जिनको लग रहा है कि नहीं नहीं करना है, तो वो ये कर लेना है भाई. इसमें इतना बढ़िया व्यू, इतनी देर तक आ रहा है, मज़ा आ गया. आधे घंटे की राइड, सोचो क्या सही राइड भाई. बहुत सही था. हेलीकॉप्टर से तो अच्छा ही है. 1000 दिरहम माने कि 20,000 रुपये लगेंगे, और जो मैंने किया वो 8,000 रुपये का था. लेकिन वो बंद हो जाएगा. वो जो उसके पायलट थे ना, वो बड़ा मस्त आदमी था, हंगरी से था वो. तो उन्होंने बताया कि मतलब निकल नहीं रहा है उनका इससे खर्चा पानी, तो वो धीरे धीरे बंद ही करते हैं बस, वो प्रमोशन के लिए कि लोग आएँ. तो मैंने उनको बताया कि मैं जायरोकॉप्टर करने स्पेशली यहाँ आया. तो काफ़ी खुश हो गया, कहा आई एम वेरी ग्लैड, ये वो हम के हाथ में, यही सब हुआ. और यहाँ पर कुछ कैफ़े हैं, और बाकी यहाँ पर लोग रेडियो पे जाते हैं, जो स्काई डाइविंग जो करने आते हैं, वो लोग यहाँ पर पूरा रेडी होके जाते हैं और ऊपर जाके कूदते हैं. तो गाइस, था ये स्काई डाइविंग दुबई. और यहाँ पर आने के लिए पहले से ही बुकिंग कर लेना, क्योंकि बहुत भीड़ रहती है यार. अभी तो कोविड टाइम में नंबर नहीं मिल रहा है. लेकिन जायरोकॉप्टर जो था वहाँ पर, वो मिल गया आराम से. लेकिन मैं तो सजेस्ट करूँ भाई, उसको भी पहले करा के आओ. और स्काई डाइविंग तो जो पाम के ऊपर होती है, वो लगभग 44,000 पड़ती है इंडियन करेंसी में. उसको भी ऑनलाइन प्री बुक करके ही आए आप लोग. और डेजर्ट ड्रॉप जोन भी एक है, वो उसका अलग चार्ज है, उसका 10,000 कम है लगभग, लेकिन वो भी अच्छा है. Dubai Promenade. This is interchange station to Dubai Tram. तो अभी स्काई दुबई से हम लोग लौट आए हैं, और मैं हूँ उस समय वर्ल्ड के टॉलेस्ट होटल जीवोरा में, और ऑलरेडी चेकआउट कर दिया हूँ. तो बस बैठ के वेट कर रहा हूँ, और अब दूसरे होटल यानी कि पार्क रेजिस में चेक इन करना है. और मुझे लगता है कि ये एक मस्ट डू ये भी है, जायरोकॉप्टर. और ये पूरा बोलते हैं ना, पैसा वसूल है. इवन स्काई डाइविंग दुबई से भी ज़्यादा पैसा वसूल है ये जायरोकॉप्टर. तो इसको जब भी आओ तो ज़रूर करना. और 400 दिरहम वाला शायद ऑप्शन ना रहे, तो 1000 दिरहम वाला ज़रूर करना, क्योंकि बहुत सा एक्सपीरियंस है. इतना टाइम लेके आराम से आप पूरा व्यू देख सकते हो पाम का. बहुत सही था, मज़ा आ गया. और साथ ही में ये लोग लॉकर में रखवा देते हैं सारा, जो बैकपैक होगा आपके साथ, या फिर फ़ोन, गोप्रो, वॉलेट, सब कुछ जायरोकॉप्टर में चढ़ने से पहले रखवा देते हैं अपने लॉकर में. और मुझे लगता है ये सही भी, अगर नहीं तो लोग अपना सेल्फी ऐसे निकालने के चक्कर में ऐसे ऐसे करेंगे, और उनका फ़ोन भी गिरेगा और जायरोकॉप्टर का बैलेंस भी ख़राब होगा. तो सही काम करता है. और इनके पास इनका खुद का गोप्रो होता है, तो उसमें वो लोग वीडियो व्यूड है, वीडियो और फ़ोटो जो पायलट वो खुद ही बना के दे देते हैं. तो ये एक बढ़िया चीज़ है यार. तो अब यहाँ चलते हैं, यहाँ 3 बज गए हैं. तो अब बस सामान यहाँ रखने को दे दिया था मैंने जीवोरा होटल के अंदर, और ये सब कुछ रिसेप्शन इस तरह है भाई. दुनिया का सबसे लंबा टॉलेस्ट होटल जीवोरा. Yes.